बंदा हूँ तेरा सबसे गुनाहगार या खुदा, तुझसे हूँ मगफिरत का तलबगार या खुदा। गर जुर्म है करोड़ों में मेरे तो क्या हुआ, खुद ही तो तू कहता है तो गफ्फार या खुदा। मैं मानता हूँ उम्र गुजारी गुनाहों में, तब ही तो कैसी कैसी घिरा हूँ बलाओं में। तौफीक करके मुझको हिदायत की अब अता कर दे हमेशा के लिए अब नेकोकारों में। दिल बेकरार ज़ार है मैं शर्मसार